Good evening and welcome. You're watching Breaking Views with me, Sanket Upadhyay, the only show where we get you all the views so that you get the complete picture. We are broadcasting live from the Diamond City of Surat. This is the cable-stayed bridge right behind me on River Tapi. Lots of issues that this city has, but it's a great economic center. I mean, if you were to compare this to any other city, this is like the Mumbai of Gujarat. The big financial hub, the textile industry hub, this is the diamond traders hub, this is also an education hub. So for each of these sectors, what are their poll issues and what are they thinking? Or is the BJP going to have a dream run here just like they did or have been having over the past few times in the Gujarat elections? So let us begin this yatra. We are calling it the Election Radar. All right, so for you to be able to understand what we are talking about in Surat, we have divided this in very easy to understand graphics presentation. First of all, let's talk about the district Surat. So it's got 16 assembly seats, and in 2017, during the peak of the Patidar agitation, which is of course, this is also the capital of the Patidar agitation in 2017, and also in the peak of anti-GST protests, which was all taking place in Surat, the BJP managed to win 14 out of 16. So that's a strike rate of well over 90%. Well over 90%. That's the sort of performance that the BJP had. The Congress won two seats, largely in the tribal areas in 2017. Now, Surat, of course, goes to polls in the first phase on the 1st of December. Now, what are the key factors? Let's quickly tell you that. There are important political and business matters that this city proposes. It's a very important political center and a business center, as we just discussed, a diamond merchant hub, large population of politically significant Patidar community. This is also seen as a gauge of the Patidar sentiment. Remember, as we told you, in 2017, they were upset, but not upset enough to dislodge the BJP. The voting pattern in Surat resonates with Patels in Saurashtra and North Gujarat, so very, very influential Patel voting that is done from here. The BJP has traditionally had an upper hand in Surat. Congress does well among tribal voters. Aam Aadmi Party has made major inroads in Surat. Now, and why do we say this? Because you know that in the municipal elections, they did manage to get a lot of cooperators. Aam Aadmi Party has a strong presence due to Patidars joining their party. Gopal Italia, the state president whom we spoke to today, is also part of that Patidar agitation. With Aam Aadmi Party's entry, there is a close triangular contest in 5 to 6 seats of the 16 in the Surat area. Kohlis, other tribal groups, OBCs have significant numbers in a few seats, and migrants from other states who are settled in Gujarat are now also a major vote bank. This is a migrant capital also. It's a business hub. A lot of migrants come from UP, Bihar, other places. They've also become voters in Gujarat. So what they think will also matter. Now, let's take a look at each of these parties one by one. For the BJP, Surat is seen as a big BJP stronghold. BJP won 14 in 2017, despite a Patidar agitation, as we've been discussing. Now, three sitting MLAs in Surat have been dropped by the BJP. In Surat city, Harsh Sanghvi, who is also the MOS home, retains his seat. There was a big campaign which was going on today. Two turncoats have been fielded on seats BJP lost in 2017. In order to cut losses and make sure that it's a BJP show all the way. As far as the Congress is concerned, they're looking to retain hold in tribal and minority voters, a very powerful minority vote bank here. They're expected to, many people say, expected to do well in four reserved seats, three ST and one SC. We still do not know whether that is going to happen or not, but this is the internal calculation of the Congress party. Hopes are pinned on the anti-incumbency against sitting MLAs, infighting and a low-key campaign is something which is also a sort of a trouble for the Congress party on whether they'll be able to manage or initiate change or not. And now for the third entrant, the Aam Aadmi Party has very high hopes in Surat, buoyed by the success of the Surat local body polls where they have a lot of corporators, banking heavily on leaders of the 2017 Patidar movement like Gopal Italia, fielded prominent Patidar faces on 12 of 16 seats. State president, as we just told you, he is contesting from Katargam.
hopes to win at least 4 seats, that is their claim, Warcha, Olpad, Katargam, as well as Kamrej. So they hope that of these 16 segments, these 4 go to them. And if that happens, will this resonate in the rest of Gujarat as well? Now, these are important points that one will have to see whether they happen or not. Arvind Kejriwal himself was campaigning the whole day today. But early this morning, Gopal Italia, who apart from being the state president, is also a candidate from Surat. And he was doing his door-to-door campaign, a very modest door-to-door campaign which was going on. We caught up with him in the morning and asked him a couple of these questions. Listen to this interview. गोपाल इटालिया जी प्रदेश अध्यक्ष है आम आदमी पार्टी के और अभी डोर टू डोर कैंपेन कर रहे हैं अपने सूरत में. गोपाल जी कैसा माहौल लग रहा है यहाँ पर? अच्छा है. हा? अच्छा, बहुत अच्छा है. हा? बढ़िया है. लोग आम आदमी पार्टी को बहुत प्यार कर रहे हैं. हा? और इस बार झाड़ू को वोट देंगे. और आज अरविंद केजरीवाल खुद रोड शो करने जा रहे हैं यहाँ पर. हाँ, बहुत अच्छा है. हा? लोग अपने नेता अरविंद केजरीवाल को बहुत प्यार करते हैं. इस सूरत में आपको क्या लगता है कि क्यों आप, ये उम्मीद है आपको कि बदलाव या परिवर्तन होगा, ऐसा क्या है सूरत में? देखो, सूरत में एक प्रत्याशी के रूप में, पार्टी के रूप में हमें कुछ उम्मीद होना, ये अपने आप में ऑब्वियस है. जनता को आम आदमी पार्टी और अरविंद केजरीवाल से बहुत उम्मीद है. तो जनता की जो उम्मीद है, उस उम्मीद का हमें भरोसा है कि जनता इस बार झाड़ू को वोट देगी. आपको लगता है आपकी पार्टी ने मजबूत बेस बनाया हुआ है? ऑब्वियस बनाया हुआ है. पूरे प्रदेश में आज कांग्रेस से हजार गुना ज्यादा स्थिति में आम आदमी पार्टी है. इक्वल टू बीजेपी हमारा संगठन है, इक्वल टू बीजेपी हमारा कैंपेन है, इक्वल टू बीजेपी हमारा मैनेजमेंट है. हर एस्पेक्ट में आम आदमी पार्टी बीजेपी को फाइट दे रही है. इस आरोप के बारे में आप क्या कहेंगे कि आप यहाँ पर सिर्फ कांग्रेस का मत खराब करने के लिए आए? ना आप जीतेंगे, ना कांग्रेस को जीतने देंगे. आपको बी टीम कहा जाता है? कहले कुछ भी, कांग्रेस खत्म हो चुकी है. कांग्रेस में कुछ लोग पिछले चुनाव में बीजेपी में चले गए, कुछ लोग अभी चुनाव से पहले चले गए, कुछ लोग अभी जा रहे हैं, कुछ लोग चुनाव के बाद बीजेपी में चले जाएंगे. जब कांग्रेस का कोई लेना देना नहीं, खत्म हो चुकी है, फिर क्या बात होगी? ऑलराइट, सो देयर यू हर्ड गोपाल इटालिया, इज द स्टेट प्रेसिडेंट, अ प्रोमिनेंट सूरत कैंडिडेट. He thinks that the Aam Aadmi Party has a good chance this time around. Of course, the BJP seems to have written off the Aam Aadmi Party completely. But you see, there are many constituencies within constituencies in Surat. And one of them is the textile industry, the textile workers, the textile industry traders. So we went to this very prominent market in Surat. It's largely made up of migrants. So from the traders to the workers to the laborers, all of them are largely migrants. Some came 20 years ago, 15 years ago, 5, 10 years ago. What is the mood among the textile traders and their issues? Or is it for them, at least on camera, BJP all the way? Let's find out. Surat is not just about diamond traders. It's a hub for many things. Also a huge sprawling textile market. You look at this road right here. This is a road, and for kilometers on both sides of the road, you've got huge buildings where traders who trade in the textile industry have come here from many different parts of the country. They're not just Gujaratis. Many of them from Rajasthan, from Haryana, from Jharkhand, and they've all kind of owned up this trade, and they are now bona fide voters. But what are their issues, and which political party resonates most with them? Also, is there a divide in the way they approach the politics of this country? In 3 broad points. 1, that I am very happy and I don't want change. Number 2, that I am unhappy but I don't want change. And number 3, I'm unhappy and I want change. And if that is the case, who do I vote for? Because these are Pravasis, because these are people who are non-Gujaratis, you see even the messaging changes to Hindi in these parts. Take a look at that poster, for instance. That is the Minister of State for Home, Youth and Sports Affairs in the Gujarat government, Harsh Sanghvi. He is from Surat, and for an otherwise very, very proud state in the Gujarati language, where most messaging always in the state is going to be in
Gujarati. In these parts where there are a lot of these Pravasi voters, the messaging, Praveen will show you, is actually in Devanagari, it's in Hindi, to appeal to each and every voter. So this poster says, Sabka Ladla, Sabka Pyara, Harsh Sangvi, Surat Ka Harsh, Harsh Ka Surat. Let's try and find out and speak to a few of the traders here, workers here in the textile market, as to what their issues are and do they really want change. मैं सबसे पहले आपके पास आना चाहता हूँ. आपका शुभ नाम? नमस्कार, रमेश भाटिया, केडी भाटिया. ये सामने, अच्छा ये आपकी शॉप है? केडी भाटिया शॉप. मैंने देखा है आपने ये स्ट्रिप लगा रखी है, रनिंग स्ट्रिप, प्रवीण आपको दिखाएंगे. उसमें लिखा है राष्ट्र हित के लिए वोट डालिए, वोट डालिए. हाँ, क्या लिखा है आपने? देना चाहिए राष्ट्र हित के लिए वोट देना चाहिए. ये संदेश किसके लिए भाटिया जी? पूरे गुजरात के सभी के लिए है. रोहतक से आप यहाँ आए 30 साल पहले, अपना बिजनेस यहाँ पर जमा? बिजनेस है बहुत अच्छा है. ये जो पूरा अपना ये गुजरात से स्टेट है, यहाँ पे नहीं, पंजाब, हरियाणा, यूपी, बिहार सबसे यहाँ लोग आए हुए हैं. व्यापार अच्छा चल रहा है, सब लोग सुरक्षित है. जीएसटी आने के बाद हमारे को फायदा हुआ है, नुकसान नहीं हुआ है. फ्री का लालच नहीं चाहिए हमें. ये बोलते चाहिए 300 यूनिट और ये जो फ्री का लालच देते हैं वो नहीं चाहिए हमें. केजरीवाल और राहुल गांधी तो बिल्कुल चाहिए ही नहीं. हमारे हमारे चिन्ह है तो जो चुनाव करते हैं वो मोदी जी को करते हैं बस. 2014 तक मोदी राज था यहाँ पे, उसके बाद मोदी जी यहाँ, हमने उनको प्रमोट करके दिल्ली भेज दिया. आज सब लोग यही कहते हैं मोदी जी गए हैं गुजरात से, गए गुजरात में उनको स्वास्थ्य का व्यवस्था इतनी अच्छी देखी लोगों ने कि उनको पूरे देश में राज दिया. एक दुकान में कर्मचारी काम करते हैं, उनका कौन सा मेडिकल मिलता है? हाँ. कुछ पीएफ कटता है? नहीं कटता है. जब चाहे नौकरी पे निकाल देते हैं, 12 घंटे काम कराते हैं. कॉमोडिटी में हो या मिलों में, कहीं भी हो, ये सच तो सामने लाते नहीं है. आप एक आदमी खड़े हैं, पूछो सबको. बताओ, आप सबको बड़े बड़े का दुकानदार का पूछ रहे हैं. मैं सबसे पूछ रहा हूँ, तो कोई बता क्यों नहीं रहा? मैं तो मैं पूछने के लिए आया. क्यों नहीं, क्यों निकालते हैं बताइए. अब देखो, मैं विकलांग हूँ, ये खड़े हैं केडी भाटिया साहब, हमारे काम करवाया मगर निकाल दिया. मंदी आए तो निकाल दिया, तेजी आए तो रख लिया. क्यों? सही बात है. इसलिए हमारा अधिकार है, हम बोलेंगे. मैं भी पानीपत से हूँ, हरियाणा से हूँ मैं. बताइए भाटिया जी, पानीपत हरियाणा से हूँ, कह रहे हैं आपने निकाल दिया उनको. अभी इसके लिए मैं कुछ बोलना नहीं चाहता. 2 महीना काम पर रखा, फिर ना बोलता मंदी आ गया जाओ. और बताओ निकामा, आज 1 महीना से घूम रहा हूँ, जो 2 महीना कमाया वो खा रहा हूँ. ये अन्नपूर्णा में रोड पर सो रहा हूँ, नहा रहा हूँ संडास में, यूपी से आया हूँ. नौकरी मांगो, नौकरी आई नहीं. बताओ, भाषण देने सब आते हैं, हर क्वालिटी वाले. जैसे इस महंगाई में 8,000, 9,000, 12,000 सैलरी में कैसे होगा? गैस बाटला हो गया अभी 1100 रुपया मान के चलिए. भैया एक्चुअली जब चुनाव नजदीक आता है ना, ये सब चीजें हम आगे बोल देते हैं कि हमको महंगाई की वजह से त्रस्त है, किसी को पोसा नहीं रहा है, किसी के ऊपर महंगाई भारी है, सब चीजें. पर जिस दिन वोट देने जाते हैं तो जो डायनेमिक्स पे पहले से वोट दे रहे होते हैं उसी डायनेमिक्स पे वोट दे देते हैं. इसी डायनेमिक्स के कारण सूरत में इलेक्शन सर 16 में से 13 सीट पे इलेक्शन ही नहीं है. सो यू जस्ट सॉ दिस ह्यूज कॉन्ट्रास्ट ऑफ ओपिनियन बिटवीन वन प्रवासी वर्सेस द अदर. The language used by traders, textile traders, and the sort of complaints that the laborers, textile laborers have, daily wage earners. Very, very different perspective on how things go. But you see, the big point over here is this necessarily, this anger among the laborers, who are, by the way, many of them are voters in Surat, because they've stayed here for very long. They went back to their villages in UP, Bihar, during COVID, but they all came back. And there was a very interesting comment that one person made, that yes, there are great issues we have. We're laborers, we are workers here. But you see, the dynamics are such that at the end of the day, our choice is going to be obvious. Is that going to be the case? That'll be very interesting. And now shifting from one industry to the other, will Surat diamond traders exact some sort of change? You remember, whether it was diamond traders or textile traders or workers, there was a huge agitation in 2017 against the implementation of the GST. Have things changed? Let's find out from this gully. It was such a revelation, a very, very narrow gully which was worth thousands of crores of rupees. Every man living in a small little flat in this gully was a crorepati. So I'm right now in one lane of Surat, and you will feel that this looks like a very ordinary lane, milling around with people. But
in this lane or in these lanes and in these buildings that you see on both sides, there are tiny offices, and each office you have a crorepati each, because this is the big diamond hub, the diamond traders hub of Surat. And in this one lane, you've got great business happening worth crores and crores of rupees. Now, most of these diamond traders, usually this place is chock-a-block. Right now, of course, there is a BJP event that is happening here, which is why you see a lot of people. But even otherwise, this place is always chock-a-block. And most of these traders feel that whatever their business is, they feel a sense of security conducting that business in this fashion, in a narrow lane, because it's easy for the police to carry out their policing. And also, there is this one great community. But what exactly do these traders have to say? Let's find out. हम लोग का काम तो ऐसा है, गवर्नमेंट के जो पॉलिसी है वो ठीक ठाक है, कोई हम लोग को डायमंड इंडस्ट्री में कोई कभी प्रॉब्लम आया नहीं है उनकी वजह से। अभी जो पहले जीएसटी था हम लोग का 0.25, उसके क्या अभी गवर्नमेंट ने डाल दिया 1.50 डायमंड इंडस्ट्री पे, वो थोड़ा गलत किया हुआ है। ठीक है, उससे हम जो टर्न ओवर हम लोग का है तो उसके अंदर जो जीएसटी है 1.50 हो गया, तो जमा ही रहता है, वो रिबेट आने में तकलीफ प्रॉब्लम होता है, वो थोड़ा एक दिक्कत हो गई है। तो उसके लिए थोड़ा गवर्नमेंट को देखना चाहिए कि इतना बड़ा टर्नओवर है इंडस्ट्री में, तो जीएसटी 0.20 होता तो बेटर, मच बेटर रहता है। आपका शुभ नाम? मारू नाम से वाड़ा ललित। आप यहीं रहते हैं? हाँ, मैं हीरा बाजार में काम शुरू करूँ छू। हाँ, आप काम करते हैं यहाँ पर? हाँ, कितने टाइम से? 8-9 वर्ष थी। आठ नौ वर्ष हो गए। हाँ, आप गुजराती हैं? हाँ, गुजराती प्योर। अच्छा, प्योर मोदी के गुजराती, मोदी के, मोदी के। ये बताइए, यहाँ जो हीरा व्यापारी हैं, आपके लिए इस चुनाव में मुद्दा क्या है? मेरे लिए कोई मुद्दा नहीं है, मोदी साहब है वही हमको अच्छा लगता है, सब बराबर ही चलता है, बधु बराबर चाले से ने सारू काम करे से मोदी साहब ने नेतृत्व में। इस बार कोई मुद्दा बाकी नहीं रखा है, सब काम कर दिया है और करते रहते हैं, सब काम हो जाएगा। गुजरात में 140 सीट आएगी, ये मेरा अनुमान है। वो सब गुजराती सिक्योरिटी है, कोई इधर पुलिस पुलिस नहीं घूमती है, पर कोई कुछ होता नहीं है। जब तक जिंदा रहेंगे उसका समर्थन करेंगे। हाँ, मोदी सरकार जो है अपने हीरे में खाली 1.5% जीएसटी लगाया हुआ है, बाकी सब धंधे में 18-25% है, तो ये हमारे हीरे धंधे के लिए बहुत अच्छा है, इसीलिए मोदी। कुछ हीरा व्यापारी हैं जिनका ये कहना है पहले 0.25 था, अभी उसके बाद उसको 1.5 कर दिया, तो ये ज्यादा हो गया। नहीं नहीं, बहुत कम है, और अच्छा है, बहुत अच्छा है। So what exactly is Surat thinking? We have eminent panelists right now with us, and we'll ask them these questions as to what are the key issues of Surat. You see, this is a huge business center, from diamond traders to textile traders, all of them exist right here. It's an education hub also. A lot is being said politically that many of these constituencies are unhappy. But is that the case? Let's find out with the discussion with our panels. हमारे साथ दिनेश नवाड़िया जी हैं, प्रेसिडेंट सूरत डायमंड एसोसिएशन के, आपका बहुत बहुत स्वागत। ललित शर्मा जी हैं, प्रेसिडेंट टेक्सटाइल मार्केट यहीं पर सूरत में, आपका बहुत स्वागत। मेहुल देसाई प्रेसिडेंट हैं सूरत सिटी यूथ कांग्रेस के, और गिरजा शंकर मिश्रा जी सीनियर बीजेपी नेता सूरत के, आप सब लोगों का बहुत बहुत स्वागत। सबसे पहले मैं दिनेश जी आपसे शुरू करना चाहता हूँ और आपसे ये पूछना चाहता हूँ, डायमंड हब माना जाता है ये, डायमंड ट्रेडर्स से भी हमने आज बात की, मुद्दा क्या है डायमंड ट्रेडर्स के लिए? डायमंड ट्रेडर्स के लिए ऐसे तो कोई मुद्दे नहीं है, पूरा सपोर्ट स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट में रहते हैं, लेकिन एक मुद्दा है जो डायमंड इंडस्ट्री के लिए बहुत अभी शीत दर्द समान है, वो है 1 किलोमीटर जो ऑनलाइन कभी भी कोई माल परचेस करते हैं तो इसमें 2% लेवी जो लगती है, वो 2% के कारण जो भारत के अंदर रजिस्टर्ड हुई जो कंपनी है वो इंटरनेशनल मार्केट के अंदर जो भी ऑप्शन है तो इसमें पार्टिसिपेट नहीं हो सकते हैं। आज सूरत के अंदर में भी बाहर से कंपनी आते हैं लेकिन लोकल कंपनी उसमें पार्टिसिपेट नहीं हो सकते हैं, कारण पे ये 2% के कारण कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन बढ़ जाता है। भारत सरकार भी, कल पीयूष गोयल जी आए थे, उसने आश्वासन दिया था कि 8 तारीख के बाद ये 100% हम ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व कर देंगे। जी,
ललित जी, मैं आपके पास आना चाहता हूँ और आपसे पूछना चाहता हूँ, कपड़ा व्यापारियों के लिए मैंने एक चीज़ ये देखी है कि ज़्यादातर जो कपड़ा व्यापारी हैं वो गुजराती नहीं हैं, वो गुजरात के बाहर के लोग हैं जो कि कई दशकों से अब गुजरात में बसे हुए हैं। ऐसे में प्रवासी जो हैं यहाँ पर, या माइग्रेंट जो हैं जो बाहर से आए हैं, और जो माइग्रेंट लेबरर्स हैं जो मजदूर हैं, उनकी भी कुछ कुछ समस्याएँ हैं। आपको क्या लगता है ये कितने बड़े मुद्दे हैं इस चुनाव में? कपड़ा बाजार के अंदर व्यापारी और मजदूर और कर्मचारी सारे के सारे माइग्रेंट हैं, और डायमंड में अगर देखें अगर तो कुछ लोग जो है वो ज़्यादा माइग्रेंट है। अगर हम देखें अगर डायमंड का तो मूल सूरती नहीं होकर के सौराष्ट्र के है या अन्य यूपी बिहार से भी लोग जो है वो काम करते हैं। मतलब माइग्रेंट जो वर्कर जो है यहाँ पे बहुत आयात के अंदर है, बहुत ज़्यादा है। माइग्रेंट वर्कर की जो मूल समस्या है वो आवागमन की है। 2017 ट्रांसपोर्ट, हाँ आवागमन मतलब ये रेल जो है ट्रेन की मेन समस्या है, क्योंकि वर्कर है वो यदा कदा गांव जाते रहते हैं, जब त्यौहार होता है तब गांव जाना होता है, जब कोई शादी ब्याह होता है तब गांव जाना होता है। तो ये एक सर्टेन सीज़न होती है, शादी ब्याह की भी एक निश्चित सीज़न होती है, छुट्टियों की भी सीज़न होती है, और त्यौहार की भी सीज़न होती है। जैसे अभी छठ पूजा का अभी त्यौहार गया, यूपी बिहार का वो मुख्य त्यौहार है। उस समय ये हुआ था कि जो ट्रेन की क्षमता 1700 सीट की थी उसके अंदर 5,000 लोग जा रहे थे। तो मुख्य मुद्दा जो हमारा है वो शादी ब्याह के अंदर भी ऐसे ही होता है, जब शादी ब्याह की सीजन होती है तब भी लोगों को आने जाने की बड़ी समस्या होती है। यहाँ पे ट्रेन जो उत्तर भारत के लिए बहुत कम है, नगण्य है। कई दिनों से हम मांगे कर रहे हैं कि भाई ये ट्रेन की सुविधा हमको दीजिए, बढ़ानी चाहिए। सरकार सुन रही है, एक दो ट्रेन चलाई भी है। अभी भुसावल का जो नई लाइन डालने की बात हो रही थी, कई वर्षों से चल रही है, हो सकता है आगे वो बढ़ाए। लेकिन सबसे बड़ी जो समस्या है आज के टाइम में जो वर्कर फेस कर रहे हैं वो आवागमन की मतलब ट्रांसपोर्टेशन की समस्या है, क्योंकि बस से हम जा नहीं सकते हैं, एरोप्लेन जो है वो अफोर्ड नहीं कर सकते हैं वर्कर है वो। तो मूल सुविधा जो है ट्रेन की वही हमको मेन चाहिए। मेहुल जी, आपके हिसाब से क्या बड़े मुद्दे हैं? देखिए 2017 में जब बीजेपी का वोट शेयर काफ़ी कम हुआ और सीटें भी 99 आ गईं, सूरत और दक्षिण गुजरात ने भारी संख्या में भारतीय जनता पार्टी को इस क्षेत्र से विजयी बनाया। कांग्रेस की 2 सीटें आई थी इस पूरे क्षेत्र में। मैं आपसे ये जानना चाहता हूँ कि आप इस बार आप क्यों समझते हैं कि लोग परिवर्तन मांगेंगे, क्योंकि इस बार एक तीसरा प्लेयर भी है। सर, मैं 100% ये बात बताना चाहता हूँ कि हर बार सूरत को जो हब माना जाता है पूरे दक्षिण के अंदर, साउथ के अंदर, लेकिन उसके पीछे का सबसे ज़्यादा अभी मायने देखने जाए तो आप जहाँ पे खड़े हो, मैं वही विस्तार की बात करूँगा कि जो सूरत के नज़दीक में जो तापी माता है, वो जो उसको माता मानते हैं सूरत रहवासी, और वो नदी है, वो नदी के किनारे भारतीय जनता पार्टी ने थोड़े दिन पहले सूरत के लोगों को ऐसे बताया था कि ये तापी में, तापी के किनारे हम रिवर फ्रंट बना रहे हैं, ठीक है। तो सर, आज इधर से थोड़े ही दूर है, आप वो रिवर फ्रंट के तरफ एक ध्यान मार के देखो तो कुछ मतलब कुछ उधर आज लाइटिंग तक नहीं है, पूरा का पूरा भ्रष्टाचार है। आज सूरत की जनता एक ही बात कर रही है कि बस परिवर्तन चाहिए। हर जगह पे, हर शिक्षित पे ले लो चाहे युवा बेरोजगार पर ले लो, सर हर जगह पे यहाँ आज लोग परिवर्तन चाहते हैं। आने वाले समय में लोग कांग्रेस को जरूर चॉइस करेंगे, तो और आने वाले समय में लोग परिवर्तन चाहते हैं। परिवर्तन के शब्द का प्रयोग आम आदमी पार्टी भी करती है, तो ऐसे में परिवर्तन माने आप या परिवर्तन मतलब वो? सर, परिवर्तन मतलब कांग्रेस इसलिए है क्योंकि लोगों को इधर पता चल गया है कि आम आदमी पार्टी वो बीजेपी की बी टीम मानी जाती है, क्योंकि इधर हाल ही में सूरत में इधर एक विधानसभा क्षेत्र है सूरत पूर्व, सर वो पूरा सूरत पूर्व विधानसभा के अंदर थोड़े टाइम पहले जो उम्मीदवार था कंचन भाई जरीवाला, उन्होंने खुद भाजपा के साथ, अभी क्या हुआ है वो तो आप सर अपने हिसाब से देख लेना, लेकिन उन्होंने अपना उम्मीदवारी का जो फॉर्म भरा हुआ था वो भी परत खींच लिया है और बीजेपी वालों को वन साइड मौका दे दिया है। लेकिन ऐसे होने वाला नहीं है सर, इधर लोग एक ही बात मानते हैं कि बस इस बार परिवर्तन करना है और कांग्रेस को ही चॉइस करना है, क्योंकि सर 32 साल से सूरत के अंदर महानगर पालिका के अंदर भाजपा है, लेकिन उस हिसाब से इधर कुछ मतलब कुछ दिखाई नहीं दे रहा है। आज भी इधर शिक्षा का बहुत बड़ा मुद्दा है और युवा का भी बहुत बड़ा मुद्दा है। गिरिजा शंकर जी, अभी आपने सुना मुकुल जी का क्या कहना है, क्या जवाब रहेगा आपका? 27 साल का एंटी इनकम्बेंसी, आपको क्यों लगता है कि गुजरात एक बार फिर आपकी झोली में आके गिरेगा? 27 साल का एंटी कम्बेंसी इन लोगों को लगा है,
ये लोग विपक्ष में भी अब तो इन लोग, मैं आपको बताऊं, कांग्रेस तो सूरत महानगर पालिका के अंदर संख्या जीरो है। यहाँ की जनता 27 साल के पहले की जो बात करते हैं, रिवर फ्रंट की, तापी मैया की बात करते हैं, तापी मैया के किनारे कीचड़ हुआ करते थे और गंदगी हुआ करती थी। आज तापी रिवर फ्रंट बना है, आप देख रहे हैं सामने पाला बना है। तापी नदी जब बढ़ती है तो लोग पानी से सुरक्षित रहें, इसके लिए तापी का पाला बनाया गया है। रही बात शिक्षा की बात जो करते हैं, कोई भी ऐसा महानगर पूरे देश के अंदर नहीं है जो साथ साथ मीडियम में स्कूल बना करके सूरत म्यूनसिपल कॉरपोरेशन दिया है भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व में। 1,65,000 करीब बच्चे पढ़ रहे हैं उसमें, जिसका पूरा खर्च सूरत महानगर पालिका उठाती है। साथ ही साथ मैं आपको बताऊं, सूरत महानगर पालिका में एक सीमियर मेडिकल कॉलेज है जहां 2,803,000 ओपीडी डेली होते हैं। उसके अलावा सात जोन में शहरी आरोग्य केंद्र बनाए अभी, जो 100-100 बेड, 50-50 बेड के, उसमें कम से कम हजारों मरीज फ्री का सुविधा। आपने एजुकेशन की बात की, ये वही सूरत है जहां पर इंस्टीट्यूट में आग लगी थी, उसमें बहुत सारे बच्चे मरे थे और अभी भी SIT की जांच बहुत निर्णायक मोड़ तक नहीं पहुंची। नेता के बच्चे नहीं पढ़ते सरकारी स्कूलों में, नेता के बच्चे सरकारी स्कूल में नहीं पढ़ते। जो आप बोल रहे हैं कि 1,65,000 बच्चे पढ़ रहे हैं, लेकिन एक भी नेता के, एक भी इनके कॉर्पोरेटर का बच्चा भी नहीं पढ़ता सरकारी स्कूल। जवाब, कॉर्पोरेटरों के मेरे बच्चे पढ़ते हैं और पढ़े हैं, पर मेरे सवाल का जवाब, मेरे सवाल का जवाब, मेरा सवाल ये था कि जो जो तक्षशिला इंस्टीट्यूट थी जहां पर आग लगी थी, उसकी SIT जांच किसी भी निर्णायक मोड़ तक नहीं पहुंची है, ये तीसरा साल चल रहा है। आपको मैं बताना चाहूँगा, सूरत महानगर पालिका गुजरात सरकार के द्वारा जाँच इतनी तेजी से की गई कि हमारे सूरत महानगर पालिका के जो सीनियर मोस्ट अधिकारी हैं, वो कितने जो जिम्मेदार अधिकारी थे, जिनको पुलिस ने जांच में दोषी, अभी तक दोषी, जब तक अदालत नहीं दोषी दे, तो बेल दोषी। भाई आप या तो आप ही बात कर लो। नहीं, एक सेकंड, मैं वापस आना चाहता हूं। आपने अपना अपना मुद्दा डिफेंड कर दिया, लेकिन दिनेश जी, व्हाट अकॉर्डिंग टू यू इज द एन इम्प्रूवमेंट That one needs. ऐसा तो नहीं हो सकता ना कि मतलब सब कुछ ही अच्छा चल रहा है और कोई मुद्दा ही नहीं है। So what according to you is the improvement that the incumbents can bring in? मैं तो 100% आपको दावे के साथ कहता हूँ कि जेम्सन ज्वेलरी सेक्टर के गुजरात और के अंदर तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। आज मैंने एक ही जो प्रॉब्लम बताया वो एक कॉमन प्रॉब्लम है। और जो GST बढ़ गया है वो? GST को तो मैंने दावे के साथ कहता हूँ कि एक ही जो जेम्सन ज्वेलरी सेक्टर है, कि जिसने डायमंड इंडस्ट्री ने जो मांगा वो दिया है। GST बढ़ा नहीं, वो बात गलत है आपकी। हमने जो मांगा कि हमको 3% नहीं 25% चाहिए वो दिया। हमने बोला कि 25 नहीं 1.5% चाहिए तो 1.5% बढ़ा के दिया। हमने बोला कि लेबर पे 18% नहीं चाहिए, हमको 5% चाहिए, 5% करके दिया। ये इंडस्ट्री लेबर ओरिएंटेड इंडस्ट्री है। ये जो लोग मान रहे हैं कि डायमंड इंडस्ट्री एक बड़े लोगों की इंडस्ट्री नहीं है, ये तो यहाँ हम लेबर करते हैं, सिर्फ 100% रॉ मटेरियल इम्पोर्ट करते हैं, उसका कट एंड पॉलिश 15% लेबर चढ़ा के एक्सपोर्ट कर देते हैं, तो यूज यहाँ पे नहीं होता है। तो जब पता चला सरकार ने, हमने कन्विंस किया कि ये डायमंड यहाँ यूज नहीं होता, 95% हम एक्सपोर्ट कर देते हैं। तो आज मैं दावे के साथ कहता हूँ, एक ही ऐसी इंडस्ट्री है कि GST काउंसिल ने, सरकार ने नहीं, GST काउंसिल ने हमने जो भी मांगा वो हमको दिया है। आप सब लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद अपनी अपनी बात रखने के लिए, बहुत बहुत शुक्रिया।